चलाने में कितने साल हो गए। अब हम क्या करें माँ, हम क्या करें, पापा भी नहीं दिलाते। इस गाड़ी को चलाने में कितने साल हो गए और टूट भी गई है। चलो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो हाय गाइस, आज हमारे साथ इतनी बड़ी गाड़ी आई है। चलो इसे अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं। जल्दी करिए, मुझे भी चलाना है। वाओ, क्या लग रहा है। ये कार गाइस, ये देखिए, आप एक बार इसकी फेस देखिए। और ये तो यहाँ पे है ना, और ये देखिए हम इसे चलाने वाला है। और ये इसके रिमोट को देखें। अरे वो पागल पीछे खड़ा हुआ है। अब इसको ऑन ऑफ करने का बटन नहीं। गाड़ी को भागा। वो देखो, वहाँ पे एक चूड़िया भी बैठी है, देख रही है। तो गाइस, फाइनली हमारी गाड़ी की अनबॉक्सिंग हो गई। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को तोड़ दे दबा के और लाइक भी